दोस्तों ये लड़का मजे से कार्टून के अंदर घुसकर लाइटों को जला रहा होता है। तभी ये लड़की उसे यह करते देख तुरंत भाग कर आती है और उसे एक वीडियो दिखाने लगती है जिसमें दिखाया जा रहा होता है कि चमकीली पाइपों को काट कर एक ग्लास में रखें तो चमकीली लाइट जलती है। मेरी तरह इन दोनों को इस वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता और ये इसी चीज का पर्दाफाश करने के लिए जल्दी से सेम चमकीली पाइपों को काटने लगते हैं, ग्लास में रखकर टॉयलेट में चले जाते हैं। पर क्या सच में वीडियो में दिखाएं अनुसार होगा? उसे देखने से पहले आप लोग दूध और शराब में से किसको पीना पसंद करोगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। ये तो सच में हो गया यार।